अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। क्या सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, वो ज्वाइन नहीं हो रहा था, क्यों गिराने लगा मोबाइल में। हो जाता प्रॉब्लम कभी। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? शुक्र है, ठीक है। आप सुनाएं, सब ठीक है? करम अल्लाह पाक सर, आप सुनाएं। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आज काम तो आपने भेज दिया, तो एक तो हमारी उसकी आज सर रात को जो मैंने काम थोड़ा ज्यादा भेजा था, वो एक दो दिन मैंने लिखा था, लेकिन वो शीट गुम गई थी ना मेरी, तो वो मैंने सारा एक जगह पे लिख के फिर रात को स्वयं कर दिया था। ठीक है ठीक है, वो इसको फराम किया। अच्छा, तो आज जो है एक हमारी रिवीजन है, और हमारे 8 टेंसेज माने कल नहीं कंप्लीट। टेंसेज हमारे 8 हो गए ना कंप्लीट, पार्ट ऑफ स्पीच हमारे हो गए, 4 टेंसेज हमारे प्रेजेंट के हो गए, यस सर, और 4 पास्ट के हो गए। ओके जी सर, आपके एग्जांपल भी जो हैं वो कंप्लीट हो गई हैं, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की। तो आज हमने इन सब चीजों को रिवाइज करना है, तो कल आपका टेस्ट है। ठीक है, जी बबर और उमर अरशद। यस सर, आप ऐसे करें, अभी मैं आपसे आप इन चीजों को मैं आपसे पूछता हूँ, इसको आप बेशक देख लें, आप रिवीजन है वैसे भी, पार्ट ऑफ स्पीच से शुरू करता हूँ मैं, और आपसे पूछूंगा इस तरह, आपके रिवीजन की वजह जो नहीं है आपको बता दूंगा, और इसके बाद ये आपके पार्ट ऑफ स्पीच है, टेंसेज और वोकैबुलरी है, तीन चीज़ें आपकी हैं। जी सबसे पहले इट मच बेटर दैट यू हैव टू टेल मी इन इंग्लिश नाउ, यू हैव टू मेक योर हैबिट दैट यू हैव टू टॉक इन इंग्लिश विद मी। ओके, इफ यू फील एनी प्रॉब्लम सो आई यू हैव टू टॉक इन इंग्लिश। ओके Omar, how you can explain to conjunctions? Sir, one second only. Okay. It depends on you. You have to talk in English or Urdu with me. It depends on you. आप उर्दू में बात करें, इंग्लिश में करें, लेकिन करें जरूर। Sir, बोलो। Let you start now. Yeah, sir. If we make long sentence, then we use conjunctions. Like and, because, but, see, then. But so, because. So then. Yes, of course. Now, Arshad, you have tell me about pronouns. What are pronouns? Pronouns, sir? Yeah. Many time we use on the place of the noun, like he, she, it, we, you, then, and as. Certain. Many times, you are right now, many times we have to use pronouns on the place of nouns, like he, she, it, they, we, you, them, and us. Quite right. Yes, Babar. Yes, sir. You have to... tell me about prepositions. How you can explain to prepositions? Prepositions. Sir, if we complete two sentences, then we use in, then we on, use of, to, from, about, with, at, and for. Of course. ETC. Okay, now Omar, you have to tell me about adverbs. What are adverbs? Sir, I'll tell you. Omar. All qualities. Sir, kya batana kya? Adverbs.
it is changing in the place of verb. Yeah. Work is called adverb. For example, Ahmed walks fast then slow. Okay, okay. Right. Now, Arshad, you tell us about articles. Sir, kya cheez? What about articles? If we give important to English world and make beautiful to world, then we use article like the, a, an, the, a, an. Okay. Furniture के लिए the use करते हैं और ये copy वगैरह के लिए an और fruit के लिए a use करते हैं. Fruit के लिए an है. Fruit के लिए an, a, n. और stationary items के लिए a या a है. Okay. फर्नीचर के लिए दी है दा है समझ गए बात दी या दा का इस्तेमाल है फर्नीचर के लिए ए यस सर या आ का इस्तेमाल स्टेशनरी आइटम्स के लिए है और एन का इस्तेमाल फ्रूट के लिए ए एन ओके नेक्स्ट यस बाबर हाउ यू कैन एक्सप्लेन टू इंटरजेक्शंस Sir, if we make long sentence, then we use conjunctions like and, but, so, then, because, etc. Interjections, not conjunctions. Sir, I express human emotions and feelings. If exposed, then these are called interjections like alas, hurrah, wow. Certainly, of course. Okay, so now Umar, you have to tell me about present perfect continuous tense. How are you going to define to present perfect continuous tense, Umar? Yes, Umar? What about present perfect continuous tense? How you can explain to present perfect continuous tense? Sir, Mike Mantha, if we complete any work in the present time, then it's called present perfect tense. We use fourth form of verb in this tense. We use has been as a helping verb. With pronoun or subject, he, she, it. Or we use have been. Sir, ये present perfect continuous नहीं है. मुझे क्या पूछ रहा हूँ ना? Present perfect continuous क्या पूछ रहा हूँ? Present perfect continuous क्या पूछ रहे हैं? हाँ. तो बताएँ ना. Sir, ये present perfect continuous. If we start any work from past and. Yes. Do continuously in the present perfect perfect time. No. If we start. No, sir. One second. If we start anywhere from past and we do continuously in the present time. In the from specific period of time. Then it's called present perfect continuous tense. We use fourth form verb in this tense. We use has been as helping verb with pronoun or subjects. He, she, and it. We use have been as helping verb with pronoun or subjects. They, we, you, and I. Okay. We use for as a specific period and we use since as a specific time. Certainly. Can you tell me about example? Can you make an example? I have been reading a book. I have been reading a book for 1 year. For 1 year. Yes, I asked from Arshad, you have to tell me about past indefinite tense. How you can define to past indefinite tense? Arshad Khan. Sir, if we do any work in the past time, then it is called past and definite tense. Yes. We use second form of verb in this tense. We use do not use helping verb in this tense. Yes. We use verb in the end of sentence. Yes. Example?
she drank a water. She drank a water. She drank water. We do not use articles before water and tea. Yes, sir. So, you told me that we have to use verb in the end of sentence. Okay, it is also right. In Urdu, also we use verb in the end of sentence. Same here. Okay. So I ask you. I have to ask from Babar. Babar, you have to explain about present continuous tense. How you can explain it? Sir, present continuous tense. Sir, usme fourth form of verb use hota hai. और सर इस टेंस में किसी काम का जारी रहना पाया जाता है सर कौन से जमाने में सर प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस मौजूदा जमाने में जमाने में काम का जारी रहना प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस है ये वक्त में काम का जारी होना प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस है आगे सर इसके आखिर में रहा है रहे हैं रहे हूँ वगैरह आपने मुझे बताया जी एलपी वर्ड कौन से होंगे इसमें सर इसमें सर इज आर एम इज आर एम इस किस्मत किधर होगा सर ही शी इट के साथ और आर का दे वी यूज के साथ सर दे वी U के साथ M का सर I के साथ है बिल्कुल ठीक है एग्जांपल बनाएं सर he is playing the match मैच से पहले हमेशा आपका आर्टिकल दा लगेगा ये भी याद रखें ठीक है ओके सर Next, now who will tell me about it now? Umar, you have to yes, sir. Tell us about past continuous tense. Past continuous tense. If we do any work in the past time continuously, then it's called past continuous tense. We use fourth form of verb in this tense, yes. And we use was as helping verb with pronoun or subject he, she, it, and I. Yes. And we use verb as helping verb with pronoun or subject they, we, and you. Yes. Like he Pardon? Was reading a book. Quite right. Okay, now Arshad will tell us about present perfect tense. Kya sir? You have to tell us about present perfect tense. If we complete any work in the present time, then it is called present perfect tense. We use third form in the sentence. We use as a has helping verb we use have helping verb with pronoun subject they we you and I where we use has ji sir where we use has sir urdu mein bataye hum aise has ka istemal kahan karte hain has ka has सर सर्कुलर के साथ हैज का इस्तेमाल कौन से प्रोनाउन से होता है ही शी इट के साथ ही शी इट के साथ एग्जांपल बनाओ
he has read a book. Okay. He has read a book. और इसकी पहचान क्या टेंस की? इसके आखिर में चुका है, चुका चुके हैं लगता है. चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका हूँ. Okay. बिल्कुल ठीक है. Okay. अब जरा मैं आपसे ना जबानी पूछता हूँ. आपने एक टेंस को दूसरे टेंस में चेंज करना है, ठीक है? टेंसेज आठ हो गए हमारे, एक टेंस को दूसरे में चेंज करना है आपने, ठीक है? मैं टेंस बोल रहा हूँ आपके सामने. उमर, आपसे पूछता हूँ पहले कि ही टुक टी, इसको चेंज करें प्रेजेंट डेफिनिट टेंस में. ही टुक टी, सर ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में करना है. यस यस. सर एग्जांपल, एग्जांपल कोई? नहीं नहीं, समझे नहीं मेरी बात आप जी. ही टुक टी को चेंज करना है आपने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, चेंज करना है टेंस में, डेट चेंज करना है आपने. ओके सर. वर्ब ही टुक, पहले उर्दू में करेंगे तो उर्दू में इंग्लिश में कर सकते हैं, पर उर्दू में करेंगे चेंज, उसको फिर इंग्लिश में करेंगे. ठीक है. वो चाय लेता है. He takes tea. He takes just one cup of tea. He takes tea. जी, इसको चेंज करें आप, चेंज करेगा बाबर, चेंज करेगा इसको, इसको चेंज करेंगे आप पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में बाबर. He takes tea. माइक में आप चेंज करें अपना. अर्शद ही टेक्स टी को चेंज करें आप, जो है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में. ही टेक्स अ टी, ही टेक्स टी, या नहीं है ही टेक्स टी, ही टेक्स टी, ही टेक अ टी. नो नो सर, मैं करूं जी. He was taking a tea. हाँ नहीं, आर्टिकल ना लगाया करें आप. He was taking tea. टी से He was taking tea. बट पहले कभी आर्टिकल लगता है, ठीक है ना? याद रखें, जो माया चीज होती है उससे पहले कभी आर्टिकल लगता है, उसे पहले याद रखें. ओके सर. यस, वरना गलत आपको जुमला गलत हो जाएगा. He was taking tea. He was taking tea. He was taking tea को चेंज करें आप इसको. He was taking tea को चेंज करें आप प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में. जी कौन चेंज करेगा? अर्शद चेंज करेगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में. ही वाज सर मैं करूं, चले आप कर दें. ही हैज टेक द टी, टेक टी. नो नो, ही हैज टेकन टी. थर्ड फॉर्म आएगी ना, टेकन. थर्ड फॉर्म टेकन आएगी. ही हैज टेकन टी, टेकन टी. जी इसको कोई भी चेंज कर दे आप. He has taken tea को चेंज करें आप प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में. जी को नहीं कहो, नहीं हो रहा आपसे? He was taking tea. No, no. He was taking tea. He has taken. आपका हो गया ना कि he has taken tea हो चुका है ना. He has taken tea को change करना है present perfect continuous tense में. मैं करूँ? जी. इधर दे मुझे. चौधरी को आ गया. सर.
He has been taking tea for 2 hours. Yes, बिल्कुल ठीक है. For 2 hours. Sir, taking fourth form. Fourth form है क्योंकि continuous है ना tense में. तो fourth form लगेगा, लाज़मी लगेगी. सही. जी. अब जो है इसकी देखें vocabulary की तरफ देखें जरा. vocabulary देख लें, मैं आपसे पूछता हूँ. मैं आपसे देख लें अच्छी तरह. दो तीन मिनट तक अच्छी तरह देख लें vocabulary को. Okay sir. स्पेलिंग का बड़ा ख्याल करना है. स्पेलिंग नहीं गड़बड़ होनी चाहिए किसी किस्म की. बस टेस्ट आपका जबानी होना है कल, ठीक है ना? ये याद रखें, वर्बली टेस्ट होगा, ओरल टेस्ट है. फिर लॉकडाउन खत्म हो जाएगा, फिर यहाँ पे रिटन टेस्ट हुआ करेंगे आपके. 24 तक लॉकडाउन है, वो खत्म होने वाला है लॉकडाउन. सर ए डजन ना जी, ए डजन होता है आठ डजन. ए शुरू में होगा तो ए पढ़ेंगे, सेंटर आखिर में होगा आ पढ़ेंगे जुमला के. ओके. शुरू में हमेशा ए पढ़ते हैं, ए डजन. जी शुरू करते हैं फिर. जी एक वर्ड है हमारे पास पालक. इसकी इंग्लिश कौन बताएगा? सर कौन बताए? स्पिनच. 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 स्पेलिंग क्या है? SPINACH. यस, स्पिनच. और पुदीना. मिंट. पुदीना बोला. पुदीना है, मिंट. बिल्कुल ठीक है. स्पेलिंग MINTH. जी धनिया. एच नहीं है. नहीं है, एच नहीं है, MINT. धनिया. कोरिएंडर. कोरिएंडर. स्पेलिंग
CORINDER. नो नो मैं बताऊं सर जी इधर पकड़ कोरिएंडर जी CORIANDER. यस ये कोरिएंडर बिल्कुल ठीक है. फिर आया बाबर की तो बारी है मेरी बारी है. हरी मिर्च बारी बारी बताई जाए कोई मसला नहीं है जिसकी बारी वो बताएगा. हरी मिर्च जी सर. हरी मिर्च चिली सर. चिली स्पेलिंग CHILLY. नो नो सिंगल लाल CHILLY चिली जी. नेक्स्ट का नंबर है आप बताएं आगे. ओके सर. ये माइक दोनों के ऑन हुए हैं. एक माइक अपना ऑन ऑफ रखें यार बंद कर देना. इसका नंबर है ना जी. इसके बाद आप मुझे बताएं कि कद्दू पंपकिन सर. पंपकिन है बिल्कुल ठीक है. और एक वर्ड है भिंडी. भिंडी सर बिटर गॉड. नो नो भिंडी लेडी फिंगर. ओकरा लेडी फिंगर भी कहते हैं. ओकरा भी ओकरा लेडी फिंगर जी जी. और इसके बाद शलगम है. शलगम टर्निप. टर्निप है. स्पेलिंग TURNIP. टर्निप. और इसके बाद एक वर्ड है हमारे पास वो है तोरी. तोरी बोटल गोर्ड. बोटल गोर्ड है. और करेला. क्या सर. करेला बिटर गोर्ड. बिटर गोर्ड है. स्पेलिंग BITTER बिटर GOURD गोर्ड. यस बिटर गोर्ड बिल्कुल ठीक है. मूली. मूली है सर अपना रेडिश. स्पेलिंग अपना रेडिश. रेडिश RADISH. रेडिश RADISH. रेडिश रेडिश. बस इतने बता लिए ना बस कर आप दूसरों के. नेक्स्ट आप बताएं मटर जिसका नंबर है. मटर बीन PENS. PEAS पीस. फलियां जी. फलियां बीन्स. बीन्स वो बिल्कुल ठीक है. और गाजर. कैरेट. कैरेट. और इसके बाद हमारे पास और भी वर्ड हैं. अदरक. कड़ी. अदरक. अदरक जिंजर. जिंजर. स्पेलिंग GINGER. लहसुन. लहसुन जी. लहसुन. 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 गार्लिक. स्पेलिंग GAR LIC. LIC गार्लिक बिल्कुल ठीक है. और इसके बाद एक वर्ड है हमारे पास यकीनन. जी सर. सर सडनली है या वो CER. सडनली. सर्टनली. सडनली. सर्टनली. CER सर. CER चल सर. टन टी ए एन टन एल आई वाई. CER TAINLY. सर्टनली ठीक है जी सर. कभी कभार जी. कौन था. ऑफ एंड ऑन. सम टाइम. या सम टाइम्स बिल्कुल ठीक है. फिर एक और वर्ड है हमारे पास वो है पेचकस. स्क्रू ड्राइवर. यस स्क्रू ड्राइवर. और एक और वर्ड है हमारे पास कि जल्दी करो. डू हरी.
डू हरी जल्दी करो बस कर ना कितना सुनाएगा नहीं करो यार तू सुना ये तू सुना ना डू हरी और इसके बाद है हमारे पास एक वर्ड कोसेकजा रेनबो बोलना रेनबो अपनी बारी में बोलता ही नहीं बोल रेनबो फिर है हमारे पास गहराई बोल डिच डेप्थ डेप्थ नहीं पढ़ाया सर नहीं कर चले डिच तो है ना डिच गड़ा गड़ा या खाई डिच जी क्या डिच के DITCH डिच अच्छा फिर हमारे पास एक वर्ड है हजूम मॉब मॉब स्पेलिंग क्या करेंग MOB मॉब आगे है पाकिजगी या सफाई सर इसको प्यूरिफिकेशन भी कहते हैं ट्रांसपेरेंट भी कहते हैं प्यूरिफिकेशन भी कहते हैं नीटनेस भी कहते हैं नीटनेस भी कहते हैं ट्रांसपेरेंट भी बिल्कुल बिल्कुल अल्बिया या सानिया स्ट्रेटजी तो मैं कहां आप रखें शोर बड़ा आ रहा है इसमें क्या मसला है बोलते ठीक है मैं कान के लेकिन शोर क्यों आ रहा है बीच में जी फिर हमारे पास है सालन करी दी करी करी या दी करी दोनों ठीक है सालन और इसके बाद हमारे पास है मुश्किलात ऑब्स्टिकल ऑब्स्टेकल्स हर्डल्स ऑब्स्टेकल प्रॉब्लम्स ओके और इसके बाद एक और वर्ड है हम कहते हैं जिसको हिकमत अमली व्हाट हिकमत अमली पॉलिसी स्ट्रेटजी ये लिखवाया था क्रोया वे स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी हिकमत अमली पॉलिसी मसूबाबंदी और जवाल जवाल तनजली डाउनफॉल डिक्लाइन हाँ या दूसरा वर्ड डाउनफॉल और इसके बाद एक और वर्ड है वो है छत छत नहीं कराया सर रूफ नहीं कराया शेल्टर वो शेल्टर है वो शेल्टर है वो भी छत को बोलते हैं शेल्टर अच्छा ठीक है तो ये आप एक काम करें कि आप ये ने वर्ड ना कितने वर्ड हैं आपके पास टोटल वोकैबुलरी के 200 से ऊपर है सर 5 हो गए थे 205 205 हो गए हैं 205 सर 222 हैं अब आगे ये नहीं इसको पेओ को भी बैठ के गिन सर 222 हैं लास्ट ये 222 है गिन बैठ के अगर ये 222 ना हुए ना फिर बोलता गिन तो इसको शुरू से गिन सर 222 हैं अच्छा चलो 222 हैं इनमें से देखो कोई वर्ड कोई आपको समझ नहीं आ रहा है कोई प्रॉब्लम है स्पेलिंग का या मतलब का भी देख लो जरा पूछ लेना रिवीजन डे वैसे भी पूछ लेना वैसे प्रॉब्लम है कोई ब्राइड होता ही नहीं है सर रिश्वत को क्या बोलते हैं ब्राइब जी ब्राइब ब्राइब बी आर आई बी ई ब्राइब क्या स्पेलिंग क्या है सर बी आर आई बी ई बी आर आई वी ई बी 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 फॉर बॉय बी ई शुरू में भी बी है आखिर में बी आ रहा है फिर ई आ रहा है बाद में ब्राइब बी आर आई बी ई सर एडवोकेट के एडवोकेट ए डी वी ओ सी ए टी ई अथॉरिटी
A-U-T-H-O-R-I-T-Y. और ये क्या सर? आर रिकमेंडेशन. रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन आर ई सी डबल एम आर ओ रिकमेंडेशन आर ई सी ओ डबल एम ई एन डी ए टी आई यू एन रिकमेंडेशन. हैंग क्या करते? लाई तो नहीं है. हैंग फांसी. हैंग नहीं सर, हैंगर. हैंगर हैंगर लिखवाया मैंने आपको. नो सर, हैंग लिखवाया. हैंग फांसी. हैंगर तो होता है ना कपड़े लटकाने के लिए घर में. हैंगर होते हैं कपड़े लटकाने के लिए, लटकाने वाला. हैंगर हैंग फांसी. एंट्रेंस चाहिए जजक. टोटका टिप. डायरेक्शन स्क्रीन. ये गर्ल्स पहनी है. डी आर आई सर. ड्रिजलिंग. ये हल्की बारी. ड्रिजलिंग के स्पेलिंग क्या है? बिना बांधी हल्की बारी. DRI डबल जेड एल आई एन जी. DRI डबल जेड एल आई एन जी. ड्रिजलिंग. प्रोनाउंसिएशन के स्पेलिंग बात ये ऊपर. अच्छा ये प्रमोशन लिखा है. पुलिस पॉलिसी मोबाइल का पी की जगह. सर क्यूरल के स्पेलिंग क्या है? क्वायरल. इसके ग्रेप. क्यूरल. क्यूरल क्यू यू ए डबल आर ई एल. क्यू यू ए क्यों यू ए क्यू यू ए डबल आर ई एल. ये क्या लिखा तूने? वेंटर. ये टी ए आई एल. टेल दम. दम पेश पिया दाल. टेल मतलब किस्सा कहानी. ये वो टेल क्या है? वो ऊपर है. वो टी ए एल ई सर. वाकया और किस्सा कहानी को टी ए एल ई टेल बोलते हैं ना. टेल बिल्कुल ठीक है. टेल टी एल ई. और दम को टी ए आई एल. किसको? दम जो होती है धुंध. फोग. दम. दुम सर. दुम नहीं होती बैल बकरे की. टेल टी ए आई एल. सर धुंध नहीं लिखवाया अभी तक. धुंध का क्या कहते हैं? वो लिखवा देंगे अब मंडे को. याद करना मुझे. टेल है दुम. जानवर की दुम की होती है. टी ए आई एल. सर इंक्वायरी की क्या स्पेलिंग है? आई एन क्यू यू. इंक्वायरी आई एन क्यू यू आई. ठीक है. आर वाई इंक्वायरी. I N Q Q U I R Y. Inquiry. ये देखे ना. Q U I R Y. ये Inquiry कहते हैं. ये तहकीक पूछगछ. एक है discussion. Inquiry. सर ये पाकिजगी सफाई का इंग्लिश में क्या है? प्यूरिफिकेशन. दूसरा वर्ड नीटनेस. यस सर. प्यूरिफिकेशन. दूसरा नीटनेस. कोई भी एक क्या कर लीजिएगा ना. जो भी आपको पूछूंगा ना कोई भी एक आप बोल सकते हैं टेस्ट में. हाँ जी सर. जी सर. जी ठीक है सर. अल्लाह हाफिज़. अभी बात सुनो क्या हो गया? कोई प्रॉब्लम नहीं सर? इसको बड़ी जल्दी टेस्ट की तैयारी आपकी
कुछ पूछने और नहीं पूछने कुछ आपने बस नहीं नहीं सर पूछने देख लो कर टेस्ट है कर ये ना कर हेलो सर आपके लिए स्पेशल रिवीजन होती है वरना तो मैं क्लास आगे ले जाऊं मैं आज नहीं नहीं सर आप मैंने एक बात पूछनी थी आपसे जी जी सर वो मैंने कहना था कि ना फार्मूले वगैरह इकट्ठे एक जगह पे हम लिख लें ताकि वो याद रहे हमें हाँ हाँ करें ना मैं तो खुद कहा था आप इस तरह करें फार्मूले इकट्ठे कर लें ताकि आपको फार्मूले को याद होगा आपको टेंथ फोर आ जाएगा जी हाँ करें ये तो आप प्रैक्टिस के तरीके कई होते हैं आप उसका टेबल भी टेंथ का टेबल भी बना सकते हैं ठीक है ना कि हर हर पॉइंट हर खाने में एक पॉइंट लिखें ठीक है ना सही पहला आपका पोजिशन फर्स्ट पोजिशन के लिए मुकाबला होगा तीनों में से फर्स्ट होना था ठीक है ना तीनों का परफेक्ट कंपटीशन ओके सर इंशाल्लाह भरपूर मेहनत करें आप ओके okay, सवाल हो देख लें सर ये जो वर्ब की फॉर्म्स वगैरह है जी फॉर्म ऑफ वर्ब्स ये जी. मैंने ढूंढी थी मुझे वो मिली नहीं चलो आप लॉकडाउन हटेगा ना फिर मैं आपको बताऊंगा ना फिर आप क्लास में आएंगे ना अभी 24 को लॉकडाउन खत्म हो रहा है ना ठीक है ना तो फिर आप क्लास में आ जाएगा ऑफलाइन क्लास में फिर बता दूंगा आपको यहीं से मिल जाएगा अभी ये मरकज में है शॉप से ठीक है ना बता दूंगा कोई इशू नहीं है ओके जी वो सर एक टेंस से जब दूसरा टेंस से दूसरा टेंस बनाते हैं ना तो उसके अंदर वर्ब की बड़ी मुश्किल होती है मतलब फॉर्म उसकी चेंज करना समझ नहीं आती क्या आएगी आप इसी पर जो मैंने लिखवाई है ना इसी पे इसी एग्जांपल को आपने देखना है ना जो एग्जांपल को लिखवाई है आपको इन्हीं पे वर्ब की फॉर्म इस्तेमाल हुई है ओके हाँ इनको देखें इन्हीं में से पूछूंगा मैं ठीक है ओके सर और कोई सवाल हो जी बाबर सर कंप्लीटेड ये थर्ड फॉर्म है ये सेकंड और थर्ड फॉर्म है कंप्लीटेड सेकंड और थर्ड दोनों मतलब है कंप्लीटेड कंप्लीट कंप्लीटेड कंप्लीटेड सेकंड और थर्ड दोनों सेम है और इसकी फोर्थ फॉर्म क्या है कंप्लीटिंग कंप्लीटिंग सर सी ओ एम पी एल ई टी आई एन जी जी वो एक आई एन जी का भी कॉन्सेप्ट होता है ना सर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस वगैरह में इस तरह चौथी फॉर्म होती है वैसे हमारी बुक्स में इसका जिक्र बहुत कम जिक्र किया गया है चौथी फॉर्म का ना अमूमन तीन फॉर्म जी हाँ जी आई एन जी और थर्ड होती है अमूमन कई जो सेकंड है वही थर्ड होती है जी और कई में फर्क होता है जैसे ड्रिंक है ड्रैंक हो गया ड्रिंक ड्रैंक ड्रंक ड्रिंकिंग चौथी ठीक है ना सर ये पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस का मैं एक बार आपको फार्मूला सुनाता हूँ जरा सुनिएगा जी जी सब्जेक्ट ऑब्लिक प्रोनाउन प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस फॉर सिंस प्लस ऑब्जेक्ट प्लस पीरियड प्लस ऑब्जेक्ट सर प्लस ऑब्जेक्ट प्लस फॉर ऑब्लिक सिंस फॉर ऑब्लिक सिंस प्लस पीरियड ऑफ टाइम प्लस पीरियड ऑब्लिक टाइम जी ऐसा ही है या तो ये फोर्थ फॉर्म की जगह हम ये भी लिख सकते हैं आई एन जी क्या कह रहे हैं चौथी फॉर्म जगह क्या या सर फार्मूले के अंदर लिखा हुआ है ना कि फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब हाँ हाँ वही चौथी फॉर्म इस्तेमाल होगी ना वर्ब की आई एन जी वाली है ना तो ये सर हम आई एन जी भी लिख सकते हैं कि आई एन जी नहीं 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 किस में फार्मूले में नहीं नहीं फॉर्मूला लिखेंगे चौथी फॉर्म जी सर ये आईएनजी नहीं करना बल्कि चौथी फॉर्म ठीक ठीक है फॉर्मूले में जी और के सवाल सर ये फॉर सिंस का एक बार हमें ना सही तरह कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर कर दें कि मिसाल के तौर पर किस फॉर है मुद्दत के लिए मतलब मुद्दत बताई जाती है उसमें टाइम नहीं होता है ठीक है वक्त नहीं बताया जाता जब वक्त होता है उसमें मुद्दत का नहीं बताई जाती अब मुद्दत क्या होती है एक दिन पाँच एक हफ्ता एक महीना पाँच साल ठीक है तीन दिन दो घंटे क्योंकि इसमें टाइम का जिक्र नहीं है तो ये मुद्दत है जिसमें टाइम का जिक्र हो जाएगा मॉर्निंग सुबह दोपहर शाम रात मॉर्निंग आफ्टरनून इवनिंग नाइट यहाँ पे वक्त से इसका सिंस लगेगा क्योंकि वक्त है ये इसका 4 PM सिंस लगेगा इससे पहले इस तरह दिन का नाम बताएंगे सिंस मंडे साल का जिक्र है सिंस 2019 ओके समझे मेरी बात सर सेवन फोर सेवन ओ क्लॉक कह सकते हैं सेवन ओ क्लॉक भी सिंस लगेगा जी सिंस सेवन ओ क्लॉक सेवन ओ क्लॉक के लिए सिंस लगेगा सिंस लगेगा जी टाइम है ना फॉर हाफ आवर जी
सर मैंने ये ना एक सेंटेंस बनाया, ही हैड बीन स्पीकिंग फॉर हाफ आवर. ही हैड बीन स्पीकिंग फॉर हाफ एन आवर, आधा घंटा. हाफ आवर, हाफ आवर नहीं, हाफ एन आवर होता है, बीच में एन लगाएंगे आप. हाफ एन आवर, हाफ एन आवर, ए एन, हाफ एन आवर. ओके जी, जी सर. आधा घंटा, 30 मिनट का आधा घंटा कहना. ठीक है सर, इसके अंदर भी टाइम बताया जा रहा है ना. किसमें? ये जब हमने फॉर के आगे हाफ एन आवर लगाया है तो इसके अंदर आधा घंटा बताया जा रहा है ना. नहीं, आधा घंटा तो है, लेकिन ये तो बताया ना, उसमें टाइम का जिक्र तो नहीं हो रहा ना. टाइम का मतलब कौन सा, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, कौन सा आधा घंटा है, कौन से वक्त आधा घंटा है, एक बजे का है, दो बजे का है, ये बात है ना. तो ये सिंस फ्राइडे ये टाइम बताया जा रहा है. अगर होता ना सिंस ये है 30 मिनट्स, फिर लगता है यहाँ पे टाइम. ठीक है ना, हाफ एन आवर जो है, वन आवर जो है वो हमेशा वहां फाल लगता है उससे पहले. अब हाफ एन आवर कौन सा, हमें क्या पता, 24 घंटे हैं, कौन सा आधा घंटा है ये, ये बात है. मिनट्स के साथ सिंस लगता है. किसके साथ? मिनट्स, मिनट्स जो है, हाँ, 10 मिनट्स सिंस, सिंस 10 मिनट्स, बिल्कुल सही. लेकिन अगर आप लिखेंगे ना, एक और बात आ जाती है, अगर लिखेंगे ना फॉर, ये है कि हाँ नहीं नहीं, इसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो गया. फॉर 10, वो फॉर लगेगा फॉर 10 मिनट्स, 10 मिनट से. अब 10 मिनट कौन से हैं, वही बात आ गई ना. ये सर मुझे यही कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा. नहीं नहीं, फॉर फॉर 10 मिनट्स होगा, वहां फॉर लगेगा. आप घंटे के लिए लगाएंगे सिंस 4 PM, सिंस 1 PM, वहां पे आपका सिंस है, लेकिन मिनट के लिए आपने फॉर लगाना है, फॉर 1 आवर, फॉर 10 मिनट्स. ओके ओके सर, ये बात है. और कोई सवाल? अगर वो मसला भी हुआ फिर भी मुझे व्हाट्सएप मुझे मैसेज कर दीजिएगा. ठीक है, तो प्रॉब्लम हुआ अगर. ओके सर. तो क्योंकि दूसरी क्लास शुरू होने वाली है वो 4 बजे ना, तो मुझे आप बेशक व्हाट्सएप में ग्रुप में मैसेज कर देंगे मसला हुआ तो. ठीक है, मैं कुछ रिप्लाई कर दूंगा. ठीक है सर. ये थोड़ा लेट ही करूँ क्योंकि क्लासें भी चल रही होती हैं, या रात को मैसेज आपको रिप्लाई लाजमी करूंगा आपको. ठीक है, ओके ओके सर. क्लास गुड लक, अल्लाह हाफिज़.